एही भिडियोरु आपण जानिबे पिलांको काश होइथिले एहाको केमिति घरोई उपचार द्वारा दूर करि पारिबे। पिलांकर अंग प्रत्यंग अत्यंत कमल अटे, फलस्वरूप सेमाने शीघ्र ही बेमारर शिकार होइथांती। अनेक समय रे पिलांको काश होइथाए। एहा ऋतु परिवर्तन, कोष्ठकाठिन्य, अधिक भोजन, खटा जिनिस और मैदार प्रस्तुत छणा भजा जिनिस खाइले एही रोग होइथाए। काश साधारणतः बात, पीत और कफर असंतुलन जोगु होइथाए। एहा निजकु निजे कौनसी रोग नुहे। पिलांको थंडा लागिले, धूली धुआं आदि कारणरू स्नायु गुड़िकरे विकृति देखा देबारु एही रोग होइथाए। एही रोग हेबा कारणरू पिला केबे केबे ज्वर रे काशिबाकु लागिथाए। निश्वास नेबारे कष्ट होइथाए। काश दुई प्रकारर होइथाए, यथा सुकिला काश और कफयुक्त काश। दुईटी जाक काशरे पिलाकु अनेक कष्ट उठाइबाकु पड़िथाए। आसंतु जानिबा एहार उपचार। नंबर 1, 2 बुंदा रसुण रस को महुरे मिसाई दिन रे 3-4 थर पिलाकु चटाइले काशरे आराम मिलिथाए। नंबर 2, 2टी गोलमरीच गुंड को महुरे मिसाई पिलाकु चटाइले खास ठीक हो जाए। नंबर 3, 1 ग्राम छंट पिंपुली गुंड को महुरे मिसाई दिन रे 3-4 थर पिलाकु चटाइले काश भल होइथाए। नंबर 4, अध चामच हळदी गुंड को क्षीर रे गोली सकाळ और संध्या रे पिलाकु पियाइले काश भल होइथाए। नंबर 5, अध चामच अदा रस को महुरे मिसाई पिलांकु चटाइले खास ठीक होइथाए। नंबर 6, 2टी लवंग को गरम करी गुंड करी अल्प महु मिसाई राति रे सोइबा पूर्व पिलांकु चटाइले काश भल होइथाए। नंबर 7, कफयुक्त काश हेले अदा रस और महु को समान मात्रा रे नहीं 1 चामच मात्रा रे पिलाकु चटाइले काश भल होइथाए। नंबर 8, बासंग पत्र और गोलमरीच गुंड को पानी रे सिजाई ठंडा करी छाणी पियाइले काश भल होइथाए। फ्रेंड्स, आजिर एही वीडियोटी केमिति लागिला कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। एमितिका हेल्थ टिप्स वीडियो देखिबा पई आम चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को क्लिक करंतु। मो मिसिबी आपनक सह अन्य एक वीडियो रे रहुची। जय जगन्नाथ।